हे महादेव, हे ब्रह्मांड की अनंत चेतना, आपको मेरा नमन है। मेरे जीवन में जो कुछ भी है, जो कुछ मैंने पाया है और जो कुछ आने वाला है, मैं उस हर आशीष के लिए हृदय से आभारी हूँ। मैं उस जीवन के लिए आभारी हूँ जिसे आपने मुझे अनुभव कराने के लिए दिया है। मैं अपनी हर सांस के लिए आभारी हूँ जो बिना किसी शोर के मुझे जीवन का स्पर्श कराती है। मैं अपने शरीर के लिए आभारी हूँ जो हर दिन मेरा साथ देता है। मैं अपने मन के लिए आभारी हूँ जो महसूस कराता है, सीखता है और बदलता है। मैं अपनी आत्मा के लिए आभारी हूँ जिसके भीतर आज भी प्रकाश की एक लौ जल रही है। मैं उन सुबहों के लिए आभारी हूँ जो हर दिन मेरे द्वार पर एक नई संभावना लेकर आती हैं। मैं उस सूर्य की पहली किरण के लिए आभारी हूँ जो मुझे याद दिलाती हैं कि हर दिन स्वयं को एक बार फिर से शुरू करने का अवसर देता है। मैं अपने जीवन में मिले प्रेम के लिए आभारी हूँ। उन लोगों के लिए आभारी हूँ प्रभु जिन्होंने मेरे कठिन दिनों में मेरा हाथ थामा, और उन मुलाकातों के लिए भी आभारी हूँ जो थोड़े समय के लिए आईं लेकिन अपने पीछे कोई गहरी सीख छोड़ गईं। हे महादेव, मैं उन अनुभवों के लिए भी आभारी हूँ जिन्हें उस समय मैं समझ नहीं पाई, और आज जब पीछे मुड़कर देखती हूँ तो महसूस होता है कि कुछ घटनाएं मुझे तोड़ने नहीं, मुझे भीतर से नया बनाने आई थी। मैं अपनी छोटी छोटी खुशियों के लिए आभारी हूँ, घर की परिचित आवाजों के लिए, अपनी मुस्कान के लिए, शांत दोपहर के लिए और उन रातों के लिए जब मेरा मन आपके नाम का स्मरण करते हुए ठहर जाता है। हे नीलकंठ महादेव, जो मिला उसके लिए धन्यवाद है, जो नहीं मिला उसके लिए भी धन्यवाद है, क्योंकि अब मैं समझने लगी हूँ कि हर खाली जगह अपने भीतर कोई अनकहा अर्थ लेकर आती है। आज मैं अपने बीते हुए कल को कृतज्ञता के साथ स्वीकार करती हूँ, अपने आज को प्रेम से जीती हूँ और आने वाले कल का स्वागत विश्वास के साथ करती हूँ। हे स्वयंभू, मेरे जीवन में आपकी उपस्थिति ही मेरे लिए सब कुछ सुंदर आशीष है। हे नीलकंठ महादेव, मेरे जीवन में आपकी उपस्थिति ही मेरे लिए सबसे सुंदर आशीष है। इसके लिए मैं आज भी आभारी हूँ और आने वाली हर सुबह के लिए आभारी हूँ। हे महादेव, जब मैं आपकी ओर देखती हूँ तो शब्द जैसे अपने अर्थ भूलने लगते हैं। आपके स्वरूप में ऐसी गहराई है जिसे आंखें देख सकती हैं लेकिन मन पूरी तरह समझ नहीं सकता। मैं आपकी उन जटाओं को नमन करती हूँ जिनमें माता गंगा अपनी निर्मल धारा लेकर विराजती हैं। आपकी जटाओं से बहती गंगा मुझे उस शीतलता का अनुभव कराती हैं जो संसार की तपती हुई बेचैनी को भी शांत कर देती है। मैं आपके मस्तक पर विराजमान उस चंद्रमा के लिए तहे दिल से आभारी हूँ जिसकी शीतल आभा आपके गंभीर स्वरूप को
एक अद्भुत सौम्यता देती है। ऐसा लगता है जैसे अनंत आकाश का एक शांत टुकड़ा आपके मस्तक पर ठहर गया हो। आपके कंठ में सुशोभित नाम को देखती हूँ तो भय नहीं बल्कि आपकी निर्भयता का अनुभव होता है। हे भोलेनाथ, आपके गले में लिपटा हुआ सर्प जैसे प्रकृति के उस रहस्य का प्रतीक है जिसे आपने सहजता से अपने अस्तित्व में स्थान दिया है। आपके हाथों में विराजमान त्रिशूल मुझे आपकी शक्ति का स्मरण कराता है और आपका डमरू उस अनंत स्पंदन की अनुभूति कराता है जिससे सृष्टि की लय जैसे निरंतर चलती रहती है। आपके शरीर पर लगी भस्म मुझे जीवन की क्षणभंगुरता का स्मरण कराती है। यह भस्म जैसे कहती है कि संसार में जो दिखाई देता है वह बदलता रहता है, लेकिन सत्य की खोज भीतर चलती रहती है। आपका शांत मुख, आपकी बंद आंखें और कैलाश की नीरवता, इन सबको एक साथ देखती हूँ तो लगता है जैसे स्वयं मौन ने आपका स्वरूप धारण कर लिया है। हे कैलाशपति, आपके स्वरूप में शक्ति भी है और करुणा भी है, वैराग्य भी है और अपनापन भी है। शायद इसी कारण आपको देखकर मन को किसी उत्तर की आवश्यकता नहीं रहती, बस भीतर एक गहरा विश्वास जन्म लेता है। हे महादेव, आपके इस दिव्य स्वरूप को नमन है। आपकी स्मृति मेरे मन में ऐसी बनी रहे जैसे हिमालय की चोटियों पर सुबह की पहली किरण। हे महादेव, आज जो कुछ मेरे हृदय में था वह आपके सामने रख दिया। अब शब्दों को यहीं ठहरने देती हूँ और अपने भीतर आपके नाम की वह शांति महसूस करना चाहती हूँ जो किसी शब्द की मोहताज नहीं। मेरी हर सुबह में आपका स्मरण रहे, मेरी हर सांस में आपका आभार रहे और मेरे जीवन के हर सुंदर क्षण में मुझे आपकी उपस्थिति महसूस होती रहे। जो बीत गया उसे मैं आपके श्री चरणों में छोड़ती हूँ और जो मेरे पास है उसके लिए धन्यवाद करती हूँ और जो आने वाला है उसे आपके विश्वास के साथ स्वीकार करती हूँ। हे कालों के काल महाकाल, मेरे जीवन में ऐसा प्रकाश बनाए रखना जो बाहर की चमक से नहीं भीतर की शांति से पहचाना जाए। मेरे घर में प्रेम बनाए रखना, मेरे अपनों के चेहरे पर सुकून बना रहे और मेरे माता पिता के जीवन में खुशियां बनी रहे। जब कभी मैं अपने जीवन की यात्रा को पीछे मुड़कर देखूं तो मुझे हर मोड़ पर आपकी कोई न कोई कृपा दिखाई दे। हे महादेव, हमारे जीवन में खुशियां बनी रहें, हमारे घर में बरकत आए, हमारे माता पिता स्वस्थ रहें, हमारे भाई बहनों के चेहरे पर मुस्कानें बनी रहें, हमारे बच्चों को आशीर्वाद दीजिए। हे भोलेनाथ, आपके श्री चरणों में सत सत नमन है मेरा। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। सर्वे भवन्तु सुखना, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःख भाग् भवेत्। हे भोलेनाथ, सभी के जीवन में खुशियां आए, सभी के जीवन में मंगल हो, सबको शांति मिले, यही हमारी आपसे प्रार्थना है भोलेनाथ। इसी प्रार्थना के साथ
मैं आपके श्री चरणों में एक बार फिर से प्रणाम करती हूँ भोलेनाथ।